सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। इस आज की वीडियो में जो है आपको 10 से 15 बाइक्स की एग्जॉस्ट साउंड सुनाने वाला हूँ। बिल्कुल स्टॉक एग्जॉस्ट के साथ में, कोई मॉडिफिकेशन यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे जो है बिल्कुल न्यू कंडीशन में जब बाइक आती है और जब स्टॉक एग्जॉस्ट उसमें होता है तो उसकी कैसी साउंड होती है वो जो है आपको आज सुनाऊँगा। और बाइक्स वो होंगी जो कि नॉर्मली आप रोड्स पे देखते हो, लाइक R5 वगैरह, MT-15, अपाचे, हॉर्नेट एंड KTM की बाइक्स। मतलब ये सारी बाइक्स जो है नॉर्मली होने वाली हैं, सारी ही स्पोर्ट्स बाइक होगी। यहाँ पे 125 सीसी बाइक्स भी होगी, 150, 250, 200 सभी सेगमेंट की जो है बाइक होगी। एंड कुछ एक बाइक्स जो है रह गई है जिनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। सो इस आज जो है आप इन बाइक्स की आवाज़ सुनो और फिर जो है आपको डिसाइड करना है कि कौन सी बाइक की जो है बेस्ट साउंड आपको लगी, और फिर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको जो है किस बाइक की बेस्ट साउंड यहाँ पे लगी। सो बाकी चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
गए साउंड जो आपने सुनी, सभी बाइक्स की साउंड सुनी, तो यहाँ पे जो है अब आप कमेंट करो कि आपको जो है किस बाइक की सबसे बेटर साउंड लगी। और यहाँ पे जो मेरी बेस्ट फेवरेट बाइक है वो है इस पल्सर NS200। NS200 की जो है मेरे को सबसे बेस्ट लगती है, हालांकि मेरे पास है, तो ये मत समझना कि भाई तेरे पास है तो तू इसलिए बोल रहा है कि NS200 की बेस्ट है। नहीं यार, सीरियसली मेरे को काफ़ी अच्छी साउंड लगी उसकी। बाकी आप भी एक बार दोबारा से चेक करना, क्या पता आपको भी NS की जो साउंड है वो अच्छी लगे। और बाकी जो है कमेंट करो जो आपको अच्छी लगी वो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।